अभी हमारा पास जो है सीलिंग फैन का कॉइल है, ये देखिए किस तरह से जल गया है। ये क्यों जला है मैं आपको बताता हूँ। ये ऊपर आसमानी बिजली गिरने की वजह से ये सब पूरा कॉइल जल गया है। इसका लीड भी ख़राब हो गया है। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और इसके बारे में पूरा जानकारी चाहिए तो हमारा इलेक्ट्रिक गुरु चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वहाँ पे मैंने अपलोड करके रखा है, वहाँ पे भी जाके देख सकते हैं।